सब्सक्राइब कीजिए बीटेक चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को ताकि आप पा सकें लेटेस्ट टेक वीडियोस सबसे पहले। हेलो नमस्कार, आप सभी का फिर से स्वागत है बी टेक पर। मैं हूं बी और आप देखने जा रहे हैं पैनासोनिक बूम बीट्स ब्लूटूथ स्पीकर्स का रिव्यू। हम इस वीडियो में देखेंगे कि हमें इस स्पीकर्स के साथ और क्या क्या मिलता है और ये स्पीकर्स परफॉर्म कैसा करते हैं। सो लेट्स चेक इट आउट। तो इन स्पीकर्स का बॉक्स है। मैं इसकी अनबॉक्सिंग नहीं कर रहा हूँ, बस बॉक्स के कंटेंट्स बता रहा हूँ। बॉक्स में सबसे पहले मिलता है हमारा स्पीकर और उसके बाद इसके बेस को उठाएंगे तो यहाँ हमें मिलेगी ऑक्स केबल और यूएसबी टू माइक्रो यूएसबी केबल और बॉक्स में कुछ पेपर वर्क है। तो ये थे बॉक्स के कंटेंट्स। अब चलते हैं इसके रिव्यू की तरफ। पहले तो मैं आपको बता दूं कि इन स्पीकर्स का एमआरपी 4990 है और अभी ये स्पीकर्स फ्लिपकार्ट पर अराउंड 2000 के आसपास मिल जाते हैं, कभी कभार 2000, कभी कभार 2200 के आसपास। और मैंने स्पीकर्स फ्लिपकार्ट से 1000 रुपीज़ में ऑर्डर किए हैं। प्राइसिंग की बात मैं अभी थोड़ी देर में करूंगा, उससे पहले जान लेते हैं कि इन स्पीकर्स को यूज़ कैसे करें और इन स्पीकर्स की परफॉर्मेंस और बिल्ड क्वालिटी कैसी है। तो इनमें ऊपर की तरफ है ब्लूटूथ बटन, प्ले स्टॉप बटन, वॉल्यूम डाउन बटन और वॉल्यूम अप बटन और एलईडी लाइट्स। सामने की तरफ है पैनासोनिक लोगो और स्पीकर ग्रिल। नीचे की तरफ है एलईडी लाइट और पीछे की तरफ है यूएसबी पोर्ट, चार्जिंग पोर्ट, ऑन ऑफ बटन और ऑक्स इनपुट और बाकी बची हुई साइड्स प्लेन है। तो अब बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की। तो ये स्पीकर्स प्लास्टिक बिल्ट में है और ठीक ठाक ही है, मतलब उतने प्रीमियम बिल्ट में नहीं है। अगर इन्हें एमआई ब्लूटूथ स्पीकर से कंपेयर करें तो एमआई वाले ज़्यादा प्रीमियम लगते हैं और वो छोटे भी है। ये पैनासोनिक के स्पीकर्स काफ़ी बड़े हैं और उतने पोर्टेबल नहीं है, मतलब इन्हें इधर उधर ले जाने में काफ़ी प्रॉब्लम होती है एज़ कम्पेयर टू एमआई ब्लूटूथ स्पीकर्स। इसके ऊपर वाले सरफेस पर जो बटन है वो टैक्टाइल है। ज़रा इनकी साउंड सुनो और क्लिक फील भी अच्छा देते हैं। इनको अपने फ़ोन से कनेक्ट करने के लिए इन्हें पहले ऑन करें, उसके बाद ब्लूटूथ वाला आइकन ब्लिंक करेगा, फिर फ़ोन में ब्लूटूथ ऑन करें और SCNA करके एक स्पीकर्स का नाम होगा, उससे कनेक्ट कर लें और म्यूज़िक इंजॉय करें। आप ऑक्स केबल से भी कनेक्ट कर सकते हैं और USB केबल से भी। इसके आगे जो एलईडी लाइट है वो काफ़ी अच्छी लगती है, स्पेशली रात में। तो ये अलग से पैनासोनिक ने एक फैक्टर डाला है इन स्पीकर्स में। ये लाइट कोई इंडिकेशन के लिए नहीं है, ना ही ये ब्लूटूथ के बारे में बताती, ना किसी चीज़ के बारे में। ये बस शो ऑफ टाइप की है, या हम कह सकते हैं डिज़ाइन पर्सपेक्टिव के मामले में काफ़ी अच्छा आइडिया है पैनासोनिक का। अब बात करते हैं इनकी साउंड परफॉर्मेंस की। इनका साउंड ठीक है, ठीक कहे या अच्छा भी कह सकते हैं। लाउडनेस लेवल काफ़ी अच्छे है और बेस भी काफ़ी अच्छा है। अगर इसके सामने वाले ग्रिल में ध्यान से देखें, फ्लैश ऑन करके अगर आप लाइट मारेंगे तो आपको मिलेगा कि इसके अंदर 2 स्पीकर्स के मॉड्यूल है और एक सबवूफर मॉड्यूल है। तो साउंड अच्छा है, पर 100% वॉल्यूम पर साउंड क्लियर नहीं लगता, हल्की सी डिस्टॉर्शन हमें महसूस होती है। उसके अलावा 80% साउंड तक अगर आप इन्हें प्ले कर रहे हो तो साउंड काफ़ी अच्छा है। आप इसमें म्यूजिक इंजॉय कर सकते हैं। अगर एमआई ब्लूटूथ स्पीकर से कंपेयर करें तो पैनासोनिक के स्पीकर्स उनसे लाउड है, पर साउंड क्वालिटी में एमआई स्पीकर्स ज़्यादा अच्छे हैं। चलो अब बात करते हैं इसकी बैटरी की। ये चार्ज होने में 4 आवर्स लेते हैं, पर बैटरी बैकअप उतना अच्छा नहीं देते। 4 घंटे चार्ज करने के बाद ये करीब 4 घंटे तक का ही प्लेबैक दे पाते हैं और ये इसकी बात मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। इतने बड़े स्पीकर्स हैं, इनमें अगर बैटरी थोड़ी और बढ़ा देते तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती, क्योंकि इनसे अच्छा बैटरी बैकअप एमआई के ब्लूटूथ स्पीकर भी दे देते हैं। इतने बड़े स्पीकर्स बनाने के बावजूद, जो कि पोर्टेबल बहुत कम है, इन्हें बैटरी बढ़ानी चाहिए थी। तो अब बात करते हैं कि क्या आपको स्पीकर्स लेने चाहिए। देखो, जो एमआरपी है उसे तो भूल जाओ, वो तो ऐसे रेट लिखा हुआ है इन्होंने। जो जिस रेट पर फ्लिपकार्ट से मिल रहा है, जो 2100 या 2000 के करीब जो रेट है, उस पर ये ठीक है। मीन्स आप लोगे तो आपको ये नहीं है कि काफ़ी अच्छा प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशो मिल रहा है, काफ़ी अच्छे 2000 के हिसाब से ठीक है। पर जैसे कि मैंने 1000 रुपीज़ में लिए हैं, 1000 रुपीज़ में काफ़ी अच्छे स्पीकर्स है और प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशो वहाँ पर काफ़ी बढ़ जाता है। तो 1000 में तो स्टील डील है और बहुत अच्छे स्पीकर्स है। 2000 में आप ट्राई कर सकते हो अगर आपको लाउड म्यूज़िक चाहिए और बेस चाहिए। पर अगर आप उतना लाउड म्यूजिक नहीं चाहिए और साउंड क्वालिटी ज़्यादा चाहिए तो मैं एमआई ब्लूटूथ स्पीकर से प्रीफर करूंगा। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें और अपने सजेशंस और अपने कमेंट्स को कमेंट सेक्शन में पोस्ट करना ना भूलें। तो आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, हैव अ नाइस डे।